हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू मायराज किचन। तो चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन। बिल्कुल हटके चिकन ये बनेगा और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे मैं अपने तरीके से बनाऊंगी और बहुत ही लाजवाब बनता है ये चिकन। बनाने में भी आसान है, बहुत ज़्यादा इसमें मसालों का भी यूज़ नहीं होता है और बहुत ही अच्छा बनता है ये। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना है चिकन। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए, पहले मैंने लिया हुआ है चिकन, 700 ग्राम मैंने चिकन लिया है। इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसके साथ मैंने आधा नींबू लिया है और इसको हटा देते हैं। इसके साथ ही मैंने लिया 3 अनियन ली है, इसको मैंने बारीक कट कर ली है, आप देख सकते हैं। और इसी के साथ ही कुछ खड़े मसाले मैंने लिए हैं। 1 स्टार फूल लिया हुआ है, इसको मैंने आधा कर लिया है, पूरा नहीं लिया है। एक बड़ी काली इलायची है, इसको बीच से कट कर लिया है। थोड़ी सी मैंने ली है काली मिर्च के साबुत और हाफ टी स्पून लिया है जीरा। 3 मैंने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं। 2 मैंने हरी मिर्च ली है, इसको भी बीच से कट कर लिया है। 3 लाल मिर्च है और 4 से 5 लौंग है। 1 हरी इलायची है, 3 तेजपत्ते हैं। इसके साथ ये लिया है मैंने गार्लिक और जिंजर, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का है और ये लहसुन मैंने छील के रख लिया, इसका हम पेस्ट बनाएंगे। और 1 टीस्पून मैंने लिया है जीरा और 2 हरी इलायची इसके साथ ली है और मैंने 1 टीस्पून लिया है काली मिर्च। इन दोनों को हम दरदरा सा ग्राइंड करेंगे और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो चलिए सबसे पहले अनियन को फ्राई कर लेते हैं। मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है और गर्म हो चुका है। तो ये जो मैंने खड़े मसाले आपको दिखाए थे तो ये डाल देंगे इसमें। हम पूरे नहीं डालेंगे, सिर्फ लौंग इलायची और ये दालचीनी, ये सारे मसाले डाल देंगे। और तेजपत्ते, हरी मिर्च और लाल मिर्च इन्हें बचा लेंगे, इन्हें बाद में ऐड करना है। और इसके बाद ये अनियन जो फ्राई कट करके रखे हुए इसको डाल देंगे। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया था, उसमें बना रही हूँ। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं, कुकिंग ऑयल जिसमें आप बनाते हैं। तो अनियन को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अनियन को हमें चलाते हुए फ्राई करना है। जब तक हमारी अनियन फ्राई हो रही है, हमने लहसुन अदरक जो हमने रखा हुआ था उसको हम ग्राइंड कर लेते हैं और काली मिर्च जीरा को। ये देखिए चिकन हमारी ये अनियन फ्राई हो रही है। तो ये देख सकते हैं हम, अनियन भी फ्राई हो चुकी है। तो बस इतना ही करेंगे हम। और इसके साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे ये जो चिकन रखा हुआ है, इसको डाल देते हैं इसमें। और चिकन को भी अच्छे से हमें भूनना है, मिक्स कर लेते हैं। और इसी के साथ ही जो हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट बनाया था इसको भी इसमें ऐड कर देते हैं। और इसी के साथ ही ये जो मैंने तेजपत्ते आपको दिखाए थे, लाल मिर्च, हरी मिर्च, इसको भी डाल देते हैं। और इसके साथ ही इसमें डालेंगे नींबू का रस। नींबू का रस ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और इसमें जो स्मेल होती है वो बिल्कुल भी नहीं आती है। मैं सारे चिकन में ही डालती हूँ लेमन, तो आप चाहें तो डाल सकते हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए सारे मैंने डाल दिया। और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और इन्हें हम अच्छे से भूनेंगे 8 से 10 मिनट के लिए। तो देखिए सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसे कवर कर देते हैं। अब 8 से 10 मिनट के बाद इसे हम चेक करेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम कर दें या तो स्लो कर दें। इसे धीमे धीमे इसे हम कुक करेंगे अच्छे से, ताकि जो चिकन है ये अच्छे से भून जाए और नीचे से लगे नहीं। तो गैस का फ्लेम स्लो करके ही इसे भूनेंगे हम। तो चलिए चेक कर लेते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं, 10 से 12 मिनट हो चुके हैं इसको भूनते हुए। तो ये देख सकते हैं आप, ये बहुत अच्छे से भून चुका है। मैंने बीच में इसे एक बार चेक कर लिया था और ये अच्छे से भून चुका है लहसुन अदरक के साथ। तो ये देख सकते हैं आप, ये बहुत अच्छे से भुन गया है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आने लगी है। अब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम थोड़ा सा फुल कर देते हैं। मैंने फ्लेम को स्लो करके ही भुना था इसको 10 से 12 मिनट के लिए। थोड़ा सा इसको 1 मिनट के लिए ऐसे फुल फ्लेम पे चला देते हैं इस तरह से। तो अब क्या करेंगे इसमें, अब ये जो मैंने काली मिर्च, ज़ीरा और हरी इलायची का पाउडर बना के रखा हुआ था, आपको दिखाया था, इसको इसमें डाल देंगे। और ये जो लहसुन अदरक का पेस्ट था, मैंने उसमें थोड़ा सा पानी ले लिया था, इसको डाल देते हैं इसमें और इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने सब मिक्स कर लिया है। तो इसे हम कवर कर देंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे स्लो फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पे, जब तक कि चिकन भी ना सॉफ्ट हो जाए और मसाले भी साथ में भुन जाएंगे। तो इसे भी हम 10 से 15 मिनट तक कुक करेंगे और बीच में एक बार चला देंगे
और इसके साथ ही मैंने आपको दिखाया ना, तो ये देखिए मैंने 1 टीस्पून लिया है चिली फ्लेक्स। आप तीखा अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम ज़्यादा। अगर तीखा कम पसंद है तो कम डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा पसंद है तो इसमें भी हरी मिर्च और ऐड कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैंने थोड़ा सा कसूरी मेथी ली है। इन सब दोनों को हम बाद में ऐड करेंगे। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं इसे। ये देखिए चिकन भी हमारा अच्छे से भुन रहा है अभी, और ये सॉफ्ट भी हो गया। ये देखिए आधा ये कुक हो चुका है। और मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो पे किया हुआ है और इसे स्लो फ्लेम पे ही भून रहे हैं। ये देखिए मसाले भी कितने अच्छे लग रहे हैं, देखने में ही बहुत ही टेस्टी चिकन लग रहा है। इसे मैंने अपनी स्टाइल में बनाया है और आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। बिल्कुल हट के चिकन लगता है ये ज़रा। ये देखिए, तो इसे अभी हम कवर कर देते हैं। अभी इसे अब और पकाएंगे, तो 5-6 मिनट बाद फिर चेक करेंगे इसे। तो चलिए चेक कर लेते हैं चिकन। ये देखिए बहुत अच्छे से चिकन भुन चुका है मसाले में भी, और ये चिकन भी सॉफ्ट हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो बस इतना ही भुनना है इसको। इसको पकते हुए पूरा 20 से 25 मिनट हो चुके हैं। तो चिकन भी कुक हो गया है और बिल्कुल सॉफ्ट भी हो गया है, ये आप देख सकते हैं। तो अगर आपको ग्रेवी रखनी है तो आप थोड़ा सा इसमें ग्रेवी भी डाल सकते हैं, या आपको अगर ऐसे ही भुना पसंद है तो आप भुना भी रख सकते हैं इस तरह से। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें, ताकि ये अभी पकना है इसको। बस 5 से 10 मिनट तक इसे और कुक करेंगे हम। ये देखिए इसकी ग्रेवी है, ये आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है देखने में ही। इसको चला देते हैं, मिक्स कर देते हैं अच्छे से। और इसके बाद ये जो मैंने चिली फ्लेक्स दिखाया था आपको, इसके ऊपर से डाल देते हैं इस तरह से। ऐसे डाल देंगे हम और इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। तो देखिए गैस का फ्लेम फुल कर दिया है ताकि इसमें एक बॉयल आ जाए, और इसके बाद इसे हम कवर कर देते हैं और मीडियम फ्लेम पे हम इसे 10 मिनट तक और कुक करेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो चलिए चेक कर लेते हैं। चिकन को पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं और चिकन भी हमारा बनके रेडी हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुका है। और अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। तो ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने में, और इसे आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। तो देखिए इसके ऊपर से अब डाल देते हैं हम कसूरी मेथी, थोड़ा सा। आप चाहें तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं इसमें, और इसको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए हमारा मज़ेदार सा चिकन बनके रेडी हो चुका है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बिल्कुल हट के चिकन ये बनता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो थोड़ा सा ठंडा होने के बाद मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सर्व कर लिया इसे। ये आप देख सकते हैं ग्रेवी कितनी अच्छी बनी है, कितनी टेस्टी लग रही है देखने में। तो ये देखिए मैंने इसे सर्व कर लिया है। तो कैसी लगी वीडियो? अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा कि कैसी बनी है चिकन। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।